अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपकी सीरत मैम, क्लास 9th। हम पढ़ रहे हैं नेचुरल रिसोर्सेज और आज हमारा सब टॉपिक है वाटर। वाटर जो है एक बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ है जो हम यूज़ करते हैं बाथिंग के लिए, ड्रिंकिंग के लिए, कुकिंग के लिए, वॉशिंग के लिए, ईटीसी। वाटर प्ले करता है एक वाइटल रोल हमारी मेटाबॉलिक रिएक्शंस जो हमारी बॉडी के अंदर होती है। 97% ऑफ वाटर जो है अर्थ पे प्रेजेंट है, जिसमें से 97% ऑफ वाटर ऑन अर्थ इज़ प्रेजेंट इन सीज एंड ओशंस, और 97% जो है वो सलाइन वाटर है जो सीज और ओशंस में प्रेजेंट है, और 3% ही ऑफ वाटर जो है जो अवेलेबल है हमारे लिए एज अ फ्रेश वाटर। यानी वाटर जो है एक लिमिटेड अमाउंट जो है वो प्रेजेंट है हमारे लिए एज ए रिन्यूएबल सोर्स थ्रू वाटर साइकिल। वाटर जो है वो अवेलेबल होता है अर्थ पे वाटर साइकिल के थ्रू। सोर्सेज ऑफ वाटर अगर हम देखेंगे, अंडरग्राउंड वाटर होता है और सरफेस वाटर होता है। अंडरग्राउंड वाटर जो होता है जैसे कि फॉर एग्जांपल हम बताएंगे, इसका मेन सोर्स अंडरग्राउंड वाटर का रेन फॉल है। ये क्या कहते हैं इसको, जो मैक्सिमम वाटर रेनफॉल वाटर है वो लॉस्ट होता है थ्रू इवापोरेशन, या वो क्या कहते हैं रन ऑफ हो जाता है रिवर्स में, या रेस्ट जो उसका रेस्ट वाटर जो है वो ज़मीन के अंदर छोटे छोटे पोर्स होते हैं वो चला जाता है अंडर, ये अंदर जाता है, ज़मीन के अंदर जाता है अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रेविटी। सो वो वाला पानी जो है वो हमारे लिए अवेलेबल होता है एज ए ग्राउंड वाटर। और सरफेस वाटर जो आपको पता ही है कि जैसे पॉन्ड्स में है, रिवर्स में, स्ट्रीम्स में है, एक्स्ट्रा, ये हमारे लिए अवेलेबल है एज ए सरफेस वाटर। रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होती है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो होती है ये वो टेक्निक है जिससे हम बारिश का पानी बचा सकते हैं ताकि हम फर्दर वो यूज़ कर सके। ये सो दैट देयर इज़ अ इंक्रीज इन द रिचार्ज ऑफ द रेन वाटर। जो है जैसे फॉर एग्जांपल कभी बारिश नहीं होती है, अंडरग्राउंड वाटर जो होता है वो कम हो जाता है, यानी उसको रिचार्ज करने के लिए, फुलफिल करने के लिए हम क्या करते हैं, जब रेन वाटर, जब बारिश पड़ती है, हम हम ऐसे स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जो क्या करता है, रिचार्ज करता है अंडरग्राउंड वाटर रिसोर्सेज को। जैसे हम क्या करते हैं, डग आउट करते हैं वेल्स को, लगून्स को, क्लैम्स को, एक्स्ट्रा, ताकि रिचार्ज हो सके ये रेन वाटर। उसको हम कहते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग। अब है वाटर पोल्यूशन। वाटर पोल्यूशन अगर हम देखेंगे, वाटर पोल्यूशन होता है कोई भी अनडिज़ायरेबल चेंज जो वाटर में हो जाए, जो इसकी चेंज करेगी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़ या क्वालिटीज़, बायोलॉजिकल क्वालिटीज़, जो हमारे लिए हार्मफुल हो जाएगी पीने के लिए, तो उसको हम बोलेंगे वाटर पोल्यूशन। वाटर पोल्यूशन जब जब वाटर अनफिट हो जाता है हमारे लिए फॉर यूज़ इज़ कॉल्ड वाटर पोल्यूशन। और वो सब्सटेंसेस जो वाटर को पोल्यूट करते हैं उसको बोलते हैं वाटर पोल्यूटेंट्स। अब वाटर पोल्यूटेंट्स जो होते हैं ये 3 किस्म के होते हैं: फिजिकल पोल्यूटेंट्स, केमिकल पोल्यूटेंट्स एंड बायोलॉजिकल पोल्यूटेंट्स। फिजिकल पोल्यूटेंट्स जो होता है जैसे कि हीट होता है, ऑयल स्पिल्स जो होता है, जो ट्रांसपोर्टेशन के टाइम पानी में बह जाता है, उसकी वजह से क्या होता है, वाटर पोल्यूशन हो जाता है। केमिकल पोल्यूटेंट जो होता है, ऑर्गेनिक वेस्ट जैसे पेस्टिसाइड, रेडियो एक्टिव वेस्ट जो होता है वो पोल्यूट करता है वाटर को। बायोलॉजिकल पोल्यूटेंट जैसे वायरसेस, बैक्टीरिया एंड प्रोटोजोआ, ये पोल्यूट करते हैं वाटर को। कल हम पढ़ेंगे सोर्सेज ऑफ वाटर पोल्यूशन और इफेक्ट्स ऑफ वाटर पोल्यूशन। होप आपको आज का टॉपिक ये समझ आया होगा।